बड़े भाई, ये ट्रैक्टर का टायर चेंज होगा सोमवार को। हम दिखाएंगे इसमें कौन सा टायर लगा हुआ है, और अगली वीडियो जो शेयर करेंगे सोमवार या मंगलवार को उसमें दिखाएंगे कौन सा टायर लगा हुआ है। अभी है इसमें 17/9/28 BKT का टायर है। वो इसमें कौन सा टायर लगेगा वो सोमवार या मंगलवार को ज़रूर है, वीडियो शेयर करेंगे। हमारे लाइफ में ऐसे बने रहो, वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ट्रैक्टर का वीडियो हम ऐसे शेयर करते रहते हैं। वो जो टंकी लगा हुआ है वो टंकी है हॉर्न बजाने के लिए, इसमें हवा भरना पड़ता है। आप देख सकते हैं ट्रैक्टर का मॉडिफाई कैसा लग रहा है, कमेंट में बताइएगा कैसा कैसा हम वीडियो बनाऊं। और कौन टायर आप सभी को देखना है कमेंट में बताइएगा, ज़रूर है, कोशिश करेंगे वीडियो शेयर करने का। ट्रैक्टर है 855 स्वराज। यहाँ भी लाइट लगा हुआ है, एक बड़ी लाइट भी जगा के दिखा देते हैं। लाइट जगाइएगा हो, लाइट जगाइए ऊपर जाके, लाइट जगाइए ना, एक बारी हम वीडियो में शेयर कर देते हैं, सब जगा दीजिएगा। देख लीजिए बड़े भाई, ऐसे है, चारों बगल हम दिखा देंगे। देख सकते हैं आप के सामने है सब कुछ, चारों बगल हम घूम के ऐसे दिखाते रहेंगे आपको। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें। ट्रैक्टर है 855 स्वराज। सोंट लगा हुआ है इसमें। हम आगे हैं ट्रैक्टर का पीछे। चलो ठीक है बड़े भाई, अगली वीडियो में हम मिलेंगे। वीडियो करते एंड, जाते जाते एक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।